फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का कंप्लेन में आए थे। कंप्लेन सर का ये है कि बहुत ही ज्यादा साउंड करता है और दूसरा कपड़े में डस्ट लगा हुआ आता है। कपड़ा हम सोचते हैं धोने के लिए डालने के लिए, मगर ये गंदे ही लगा के वापस भेज देता है। वॉशिंग मशीन का कंप्लेन में आए हैं। कंप्लेन सर का ये है कि इसमें साउंड कर रहा है, ठीक है। और दूसरा प्रॉब्लम है कि कपड़े में डस्ट लगा हुआ आ रहा है, बहुत ही काफी ज्यादा। अब आपके साथ भी ये होता होगा कि जो ब्लैक कपड़ा डालते होंगे उसमें स्पॉट स्पॉट लगा हुआ आता है, व्हाइट व्हाइट। वो क्यों आता है? क्योंकि टैंक गंदा रहता है। वो जो स्टील का ड्रम रहता है वॉशिंग मशीन में, टॉप लोड हो या फ्रंट लोड हो, दोनों में गंदा रहता है। उसके कारण से ब्लैक ब्लैक आता है, स्पॉट स्पॉट लगा हुआ, ठीक है। अभी आपको मशीन पूरा खोल के आवाज कर रहा है जो, उसका कंप्लेन दिखा के उसके बाद हल्का हल्का साउंड इसी में प्रॉब्लम कर रहा है। टी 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 टी, देखिए साउंड सुनिए, ठीक है। ये हल्का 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 साउंड कर रहा है क्योंकि ड्रम घूम ही नहीं रहा है, इसी कारण से ये प्रॉब्लम कर रहा है। पूरा मशीन को खोल के चेक करते हैं और आपको भी दिखाते हैं इसमें प्रॉब्लम है क्या क्या आखिर में, ठीक है। अब पहले मशीन को इस जगह से दूसरा जगह शिफ्ट करते हैं क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं है खोलने का प्रॉपर से। बहुत सारा सड़ भी गया है। यहाँ पे क्या सीन है ना कि इस बगल में ही बेसिन लगा हुआ है, तो उसका जो पानी हल्का हल्का जाता है तो ये सड़ जाता है। देखिए बगल में ही साथ में देखिए ना बेसिन लगा हुआ है। जहाँ वॉशिंग मशीन रहता है वहाँ खास करके पानी का जो सोर्स होता है वो कम रखे तो बेहतर है। जैसे बाथरूम में नहीं रखे, बेसिन के पास नहीं रखे, ठीक है, तो ये बेहतर रहता है। अब बाकी मशीन को हम बढ़िया से अभी खोल लेते हैं। खोलने के बाद हम चेक करते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम। देखिए सबसे पहला प्रॉब्लम ये है कि ड्रम भी फाड़ दिया है। अब जो क्या हुआ ना, पीछे का जो है सारा ड्रम देखिए ना गोल से पूरा, ये पूरा फाड़ दिया है ड्रम को। अब इसको अंदर खोलते हैं, उसके बाद देखते हैं और क्या टूटा हुआ है इसके अंदर। ये क्यों ड्रम फटा वो भी हम आपको बताएंगे आखिर में, ठीक है। अभी देखिए अभी पहले ड्रम को बढ़िया से खोल लेते हैं। इसीलिए हम नया भी ड्रम लेके ही आए थे साथ में, वो भी आपको दिखाएंगे। पहले इसको हम खोल लेते हैं। इसका मोटर वोटर खुलेगा पूरा, ठीक है। अब इसको हम खोल रहे हैं। दोनों को, एक अपर है एक लोअर है, दोनों को अलग करना पड़ेगा तब जाके वो निकलेगा। यहाँ से तो मशीन निकाल ली है, निकालने के बाद अब अंदर से निकाल लेते हैं। वो जो मशीन खोले तो उसके बाद देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या है। एक तो ये गंदगी और दूसरा इसका जो है स्पाइडर टूट गया है, जो ये ड्रम को पकड़ के रखता, पूरा मशीन को घुमाता है। देख रहे किस तरह निकल रहा है। अब बस अब ये निकल गया, लग रहा है कि स्टाम्प मार दें, मगर स्टाम्प वाला नहीं है, स्पाइडर है जो ड्रम को पकड़ के रखता है। यही सब कारण होता है जो हम लोग क्या करते हैं ना, मशीन को सिर्फ और सिर्फ यूज करते, इसका क्लीनिंग कभी नहीं करते। क्लीनिंग बहुत जरूरी है।